हेलो एवरीवन, होप यू आर डूइंग फाइन। तो आज वीकेंड नहीं है, वर्किंग डे है, वीक डे है। ऑफिस में भी लॉगिन करनी है और घर का भी मैनेज करना है। हार्ड होगा वीडियो करना, पर मैं ट्राई करना चाहती हूँ कि देखती हूँ कर सकती हूँ कि नहीं कर सकती हूँ दोनों एक साथ। अगर हो सका तो अच्छी बात है, नहीं हो सका तो हर चीज़ ट्राई करके देख रही हूँ। पूजा मेरी हो गई है, अगर आपको यहाँ से दिख रही हो तो दिख रही होगी। और मैं रेडी हूँ ऑफिस के लिए। अभी ब्रेकफास्ट नहीं किया है, तो मिलती हूँ आपसे ब्रेकफास्ट के टाइम पे। आधे घंटे का टाइम है, तो मैं फटाफट आई हूँ अपना ब्रेकफास्ट बनाने और चाय। तो ब्रेकफास्ट में मैं बना रही हूँ उपमा। बहुत आसान है, फटफट बन जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। टाइम नहीं है बिल्कुल भी, ज़रा सा भी टाइम नहीं है। तो बना के खा के फिर मीटिंग में जाना है। तो अभी मैं अपना ब्रेकफास्ट बना लूँ, फिर मिलती हूँ आप लोगों से खाते हुए। ये रहा ब्रेकफास्ट। तो डिनर वगैरह बना लिया, खा लिया, और अब हम आए हैं पार्क। बेबी को थोड़ा सा एक्टिविटी करवाएंगे। अगर नहीं करवाते ना तो शाम में फिर वो टाइम पे सोती नहीं है, फिर रात में बीच में उठती है और फिर हमें परेशान करती है। वर्किंग डे पे बड़ी दिक्कत हो जाती है। तो उसको अगर शाम में थोड़ी एक्टिविटी करा लेते हैं, वो खाना भी प्रॉपर्ली खा लेगी। बाहर खाना खा लेती है, घर पे नहीं खाती है, तो और थोड़ी अपनी भी वॉक हो जाती है। तो बस अभी जा रहे हैं पार्क वगैरह में। कोई नई जगह नहीं है, वही है जहाँ हमेशा जाते हैं। चांद निकला हुआ है, रेलवे लाइन है। पीछे तो पूरे हफ्ते बारिश ही होती रही है, तो कहीं भी जाने का कुछ, कहीं भी नहीं जा पाए। शाम की वॉक पे भी नहीं आ पा रहे थे, तो इसलिए काफ़ी दिनों से कुछ किया नहीं, वीडियो वगैरह कुछ नहीं बनाई। और आज मैंने रियलाइज़ किया, अगर आप 2-4 दिन वीडियो नहीं बनाते हो ना, तो आप वो रिदम से आउट हो जाते हो। आज मुझे थोड़ी दिक्कत हो रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा है कैसे स्टार्ट करना है और कहाँ से स्टार्ट करना है। अभी नए नए हैं तो वैसे ही थोड़ा दिक्कत होती है। अभी नए नए हैं तो वैसे ही ज़्यादा चीज़ें हैं समझने के लिए। पर ये रियलाइज़ किया है कि अगर आप छोड़ दो 1-2 दिन बीच में, तो आपकी कंटिन्यूटी ब्रेक हो जाती है। तो टिप फॉर द डे, अगर आपको यूट्यूब वीडियोस करनी है तो डेली थोड़ी थोड़ी कुछ ना कुछ करते रहें। तो रोज़ तो बारिश हो रही थी, आज मौसम थोड़ा अच्छा है, भीड़ कम होगी तो अच्छा रहेगा और बच्ची भी खेल लेगी। बड़े दिन से बेचारी कह रही है स्विंग स्लाइड, बारिश हो रही है, कुछ कर नहीं पा रहे हैं। ये देखो, चाइनीज़ न्यू ईयर के लिए तो सारी डेकोरेशन की थी ना, जो बारिश की वजह से मैं आपको कुछ नहीं दिखा पाई। देखो कितना खाली है आज, वीकडे पे बड़ा खाली रहता है। कुछ तो नया लॉबस्टर, मुझे लग रहा है वो वैन में कुछ लॉबस्टर जैसा कुछ खाने को दे रहा है। अच्छा, जगह का इस्तेमाल अच्छा कर लिया है। देखो कंडील लटका रखे हैं, बारिश की वजह से मैं आपको बिल्कुल नहीं दिखा पाई। कितना अच्छा डेकोरेशन किया है इन्होंने। देखो यहाँ पे वाटर फाउंटेन कितना बढ़िया चला रखा है, बच्चे यहाँ खेलते हैं। ईवा भी घर पे, उसको नहाने में बहुत ड्रामा रहता है, और यहाँ उसको खूब अच्छा लगता है खेलना, इस पानी में घूमना। चिड़िया भी पानी वानी पी रही है, कितना सुंदर है। और आज भीड़ कम है, बहुत कम भीड़ है, वीकडे है ना, बहुत ही कम भीड़ है। एक बच्ची खेल भी रही है। देखो बारिश की वजह से नीचे कितना पानी गिर गया उस झूले के। बहुत बारिश हुई है, बताया ना, पीछे तो ऐसी बारिश हुई है। ये क्या कंस्ट्रक्शन के लिए बंद कर दिया गया, टूट फूट हो गई क्या इसमें? हाँ, ये बंद कर दिया है, हो सकता है कुछ रस्सी वस्सी टूट गई हो। यहाँ पे देखो, जहाँ भी झूले हैं वहाँ पानी भर गया नीचे, जो बच्चे पैर मार के गड्ढा कर देते हैं ना। तो ये बड़ा वाला है,
और बच्चे वहाँ पे वो स्विंग कर रहे हैं। तो ये मेरे पास आई है। हेलो। नीचे देखो, ये ऐसे मिट्टी जैसा लकड़ी का बुरादा है कि अगर बच्चा गिर जाए ना तो उसे ज़्यादा चोट नहीं लगेगी। अभी युवक है ना, इस पर चढ़ना होता है, बहुत बड़ा है और अकेले वो चढ़ नहीं पाती तो एक आदमी को चढ़ना पड़ता है उसमें। इधर से चढ़ के फिर इधर से स्लाइड होके आना पड़ता है। यहाँ भी देखो पूरा कीचड़ हो गया, पानी आ गया, बारिश में सब खराब हो गया। आज गर्मी इतनी है कि चिड़िया भी, सीगल्स भी नहीं कर रही है। उसे देखा कितने तेज पंख फड़फड़ा रही है।